एक गांव में एक प्यारी सी दादी माँ रहती थी। रोज सुबह जब वे मंदिर जाती थीं, एक नन्हा सा बंदर चुपचाप उनके पीछे पीछे चल देता था। दादी माँ हमेशा अपने थैले से उसके लिए रोटी का टुकड़ा निकालती और प्यार से कहती, तू भी भगवान का बच्चा है। एक दिन रास्ते में दादी माँ फिसल गई और गिर पड़ी। बंदर जोर जोर से चिल्लाने लगा और गांव वालों को बुला लाया। लोग दौड़कर आए और दादी माँ को संभाल लिया। उस दिन सब समझ गए कि सच्चा प्यार बोलता नहीं, बस महसूस होता है।